डॉक्टर साहब, मैं अपने गर्दन को सुबह-सुबह चटकाता हूँ तो बहुत अच्छा फ़ील होता है और उससे जब आवाज़ आती है तो काफ़ी गर्दन हल्का महसूस होता है। क्या ये आदत सही है? इससे कुछ नुकसान हो सकता है? इस तरह के कुछ सवाल हमारे कुछ पेशेंट्स पूछते हैं। तो ये बहुत ही गलत आदत है। इससे कई बार गर्दन की हड्डी टूट जाती है या अचानक से डिस्प्लेस हो जाती है, जिसकी वजह से जो हमारे स्पाइनल कॉर्ड हैं उनका सडन कंप्रेशन होने की वजह से आपके चारों हाथों पैरों में वीकनेस आ सकती है। या जो ब्लड वेसल जो हमारे हार्ट से ब्रेन की तरफ जाता है उसमें नुकसान होने से स्ट्रोक हो सकता है। ये चीज़ एकदम सही नहीं है। यदि आपको लगता है कि आपकी गर्दन में स्टिफनेस ज़्यादा है या टाइटनेस ज़्यादा है तो इसके लिए डॉक्टर से मिलें। हो सकता है आपको आर्थराइटिस हो रहा हो या फिर आप फिज़िकली इनएक्टिव हैं जिनके लिए आपको फिजियोथेरेपी की ज़रूरत हो। मैं हूं डॉक्टर सुरेंद्र गुप्ता, कंसल्टेंट न्यूरोसर्जन। इसी तरह के जानकारी के लिए आप मुझसे ब्रेन टॉक या स्पाइन टॉक में बात कर सकते हैं। थैंक यू सो मच।